إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة آل عمران فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم حاضرین گرامی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی مشہور و معروف آیت آیت نمبر 80 پر 5 پڑھی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينَا جو انسان دین اسلام کے علاوہ کسی اور طریقے کو تلاش کرتا ہے ڈھونڈتا ہے طلب کرتا ہے دین اسلام کے علاوہ کسی اور کے طور طریقے کو اپناتا ہے فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ تو ہرگز ہرگز اس کی طرف سے یہ قابل قبول نہیں ہوگا اور انجام کیا ہوگا وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ اور ایسا انسان آخرت میں نقصان اور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا ابوداؤد اور ترمذی کی صحیح روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم جو کوئی بھی دوسرے قوم کی سملارٹیز اختیار کرتا ہے دوسرے قوم کے نقش قدم پر چلتا ہے دوسرے قوم کے طور طریقے کو اپناتا ہے خصوصی طور پر مذہبی طور طریقے کو اپناتا ہے فہو منہم تو وہ انسان بھی انہی میں سے ہیں انہی میں سے ہیں اگر کوئی یہود کے طور طریقے کو اپناتا ہے تو نبی نے فرمایا وہ یہود میں سے ہیں گرچہ وہ دعوی اسلام کریں اگر کوئی نصارہ کے طور طریقے کو اپناتا ہے تو وہ نصارہ میں سے ہیں گرچہ وہ دعوی ایمانی کرتے رہیں اگر کوئی ہنود و مشرکین کے طور طریقے کو اپناتا ہے تو اس کا شمار انہی میں سے ہوگا گرچہ وہ اپنے آپ کو مسلمان گردانتا ہے حضرات
इस्लाम अपने मानने वाले को हर एतबार से हमा जहती रहनुमाई करता है, अकीदा और मनहज के एतबार से कैसे होना चाहिए वो भी बताता है, मामलात और सुलूक और अखलाक में कैसे होना चाहिए वो भी बताता है, तिजारत और व्यापार और कारोबार में कैसे होना चाहिए वो भी बताता है, सियासत और सियाहत में कैसे करना चाहिए वो भी बताता है, खानाए उमूर उमूर खानादारी के ताल्लुक से क्या क्या होना चाहिए वो भी सिखाता है, शादी ब्याह खुला तलाक से मुतालिक अहकामात भी सिखाता है। गर्ज इस्लाम अपने मानने वालों को हर चीज सिखाता है, तो उन्हीं में से ये भी सिखाता है कि दूसरे मजाहिब के तौर तरीकों के साथ कैसे सुलूक करना है। और खुसूसी तौर पर हम जिस मुल्क में रहते हैं, ये हमा मजहबी और हमा तहजीब वाला मुल्क है, जहां पर बहुत सारे मजाहिब भी हैं, बहुत सारे तहजीब और कल्चर्स भी हैं, लिहाजा ऐसे मुल्क में कैसे रहना और दूसरे मजाहिब के साथ कल्चर्स के साथ कैसे बिहेव करना, इन तमाम बातों की तालीम इस्लाम देता है। आइए हम मालूम करते हैं, कुरान ये कहता है लकुम दीनुकुम वलिया दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, हमारे लिए अपना दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा अपना दीन, हमारे लिए हमारा अपना दीन। याद रखिए सहाबा की जिंदगी में, नबी की जिंदगी में हमारे लिए हर तरह का नमूना और सबूत मौजूद है, जिसको मनहज सलफ कहा जाता है। सहाबा इकराम भी कुफार और मुश्रिकीन के साथ बूदबाश इख्तियार किए, रिहाइश इख्तियार किए, उनके साथ रहे हैं, मक्के में थे तो कुफार के साथ मुश्रिकीन के साथ थे, मदीने में आए तो अहले किताब के साथ और कुफार और मुश्रिकीन के साथ रहे हैं, हबशा हिजरत करके गए वहां जाकर नसारा के साथ रहे हैं। गर्ज मुसलमानों ने बहुत सारे गैर मुस्लिम ममालिक को फतह किया और मफ्तूहा इलाके में उनके साथ रहे हैं। उनका तौर तरीका क्या था? क्या उन्होंने मजहबी अकाइद में गैर मुस्लिमों के साथ समझौता किया, रवादारी के इस हद तक पहुंचे कि उनके तौर तरीके उनके त्योहारों में एक दूसरे के साथ शामिल होना, शरीक होना, विश करना, एक दूसरे को मुबारकबादी देना, क्या सहाबा इकराम ने यह काम किया है? हरगिज हरगिज नहीं। हजरत आप जानते हैं, सारी दुनिया को पता है कि ग्रेगोरियन कैलेंडर के हिसाब से एक साल खत्म हुआ और दूसरा एक साल शुरू हुआ है। 2020 तमाम तरह के दर्द तकलीफ वबा परेशानी मुसीबतों के साथ खत्म हुआ और 2021 शुरू हुआ है, गर्चे इस्लामी एतबार से नहीं है और उसकी कोई अहमियत है भी नहीं है, लेकिन दुनिया वाले जो तमाशा करते हैं उन तमाशाओं को आपके सामने उजागर करना है ताकि हकीकत हाल का इल्म हमें और आपको हो जाए और इस्लाम क्या कहता है यह हमें मालूम हो। हजरत ग्रेगोरियन कैलेंडर के हिसाब से जब 25 दिसंबर होता है तो 25 दिसंबर को मैरी क्रिसमस डे मनाया जाता है, आप जानते हैं, यानी ईसा अलैहिस्सलाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तारीख पैदाइश है 25 दिसंबर और उसके हिसाब से मैरी क्रिसमस मनाया जाता है सारी दुनिया में। यहां तक कि हद तो यह है कि कुछ मुस्लिम दुनिया में भी यह मनाया जाता है और कुछ रोशन ख्याल मुसलमान भी हद से ज्यादा रवादारी का सबूत देते हुए वो भी विश करते हैं, मनाते हैं और ये कहते हैं, जबकि ये कितना बड़ा कुफ्रिया कलीमा है, ये कितना बड़ा शिरकिया कलीमा है, कितना बड़ा संगीन जुर्म है। कुरान और हदीस की रोशनी में मालूम करें कि ये सबसे बड़ा झूठ भी है, सबसे बड़ा झूठ है ये। इस्लाम ही कहता है अपने दीन अपने पास रखो, दूसरों के दीन से छेड़खानी ना करो। ला तसुब्बुल्लदीन यदउना मिन दूनिल्लाह, तुमको चाहिए कि वो लोग
जो दीगर मजाहिब वाले अपने अपने माबूदों की इबादत करते हैं उनको गाली गलोच मत करो, उनको बुरा भला मत कहो। इस्लाम ये कहता है किसी के माबूदों को, किसी के पेशवाओं को, किसी के रहनुमाओं को हरगिज हरगिज बुरा भला नहीं कहना, लिहाजा हम भी बुरा भला नहीं कहते हैं। और इस्लाम ये कहता है कि अपने पास अपना अकीदा रखो, इसी को अकीदा वला और बरा कहा जाता है। यानी आपको ईमान और तौहीद के साथ मोहब्बत होनी चाहिए, किसी कीमत में इसको हाथ से जाने नहीं देना चाहिए, और बरात का इजहार होना चाहिए, शिर्क और मुश्रिकीन से बरात का इजहार होना चाहिए, शिर्किया कुफरिया उमूर से बरात होना चाहिए, और तौहीद और ईमान अहले ईमान से मोहब्बत होनी चाहिए। इसी को कहा जाता अकीदा वला और बरा, और का गलत मफहूम भी लेना नहीं और गलत सबूत भी देना नहीं। ऐसा नहीं कि हर काफिर से हर मुश्रिक से नफरत रखो, नहीं, उसके कुफर और शिर्क से हम बरी हैं, वो तो है ही भाई। जैसे आप हमारे इबादतों से बरी हो, ऐसी आपकी इबादतों से हम बरी हैं, ये हर एक कहता है। और जिस मुल्क में हम रहते हैं इस मुल्क का कानून भी कहता है तुम अपने दीन पर अमल करो, वो अपने दीन पर अमल करेगा। लेकिन कुछ लोग बहुत ज्यादा हद से ज्यादा सेकुलर बनने की कोशिश करते हैं और अपने दीन के साथ समझौता करके कानून भी जो नहीं कहता है, कोई जबरदस्ती करता है तो उसकी जबरदस्ती है, लेकिन हमारे वतने अजीज का दस्तूर और कानून ये नहीं कहता है कि तुम किसी और मुल्क किसी और मजहब के तौर तरीके पर अमल करो या कोई बेफोर्स आपको अमल कराए। तो क्यों भाई, क्यों भाई, जब आजादी है। और बहुत सारे लोग कहते हैं सियासत करते हुए बहुत मुश्किल है। किसने कहा? मौलाना अबुल कलाम आजाद ने सियासत की है, यहां रहते हुए इनके साथ सियासत करते हुए कभी उन्होंने अकीदे के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, शिर्क या काम उन्होंने नहीं अंजाम दिया, कभी किसी के सामने खड़े होकर सलूट नहीं किए। याद रखो सहाबा इकराम ने भी किए हैं और इसी तरह से ताबीने इजाम ने भी किए हैं, गैरों के साथ रहे हैं, कारोबार किए, तिजारत किए, मुलाजमत किए, सब कुछ किए हैं, लेकिन कभी उनके साथ उनके अकीदे में कॉम्प्रोमाइज नहीं किए, उनके साथ कभी शिर्क या कुफर या काम नहीं किए। जहां तक मिल्ली मसाइल की बात है और वतने अजीज की हिफाजत की बात है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने के हिफाजत के लिए और जो सोशल एक्टिविटीज है उसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूद के साथ समझौता किया। मक्के में आपने हिल्फुल फुजूल कायम किया था, लेकिन उसका मतलब यह नहीं कि आपने कभी शिर्क या काम किया, कभी कुफरिया काम किए, ऐसा हरगिज नहीं। हजरात, ये जो मैरी क्रिसमस, इसका मतलब आप जानते हैं? नाउजुबिल्लाह सुम्म नाउजुबिल्लाह हजार बार नाउजुबिल्लाह, जिसका मतलब है अल्लाह को बेटा हुआ मुबारक हो, नाउजुबिल्लाह। कोई मुसलमान अगर कहता है ये जुमला, अब बताओ कैसे कह सकता है वो रब जिसने अपने तारूफ में कहा, जब कुफार ने कहा कि तुम्हारे रब के अल्लाह के हसब नसब बयान करो, तो अल्लाह ने सूरह इखलास नाजिल किया और कहा कि कुफार से कह दो कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद, ना किसी से पैदा हुआ, ना किसी को पैदा किया है, ना किसी को जन्म दिया, ना किसी से जन्म लिया है। ये अल्लाह की पहचान है। रब वही होता है जो किसी से जन्म ना लिया हो और किसी को जन्म ना दिया हो, वही रब होता है। इस्लाम का ये फैसला है, रब का ये दो टोक फैसला है, रब वो होता है जो किसी से जन्म ना लिया हो और किसी को जन्म ना दिया हो। और इस माना करके अल्लाह के सिवा कायनात में जितने माबूदाने बातिला हैं, किसी ना किसी ने किसी को उसने जन्म उसको जन्म दिया है और वो भी किसी को जन्म दिया होगा। आप यहूद नसारा हुनूद मुशरिकीन जितने मजाहिब हैं उनके माबूद को देख लो, या तो जन्म दिया गया या उसने किसी को जन्म दिया होगा। एक वाहिद रब हकीकी है, अल्लाह वहदहु ला शरीक है, जो किसी को जन्म नहीं दिया और किसी से जन्म नहीं लिया। इसीलिए इसको कहा गया सबसे बड़ा झूठ, सबसे बड़ा झूठ है ये और सबसे बड़ी जिहालत है ये जो कहता है कि अल्लाह ने बेटा बनाया है। सूरह कहफ, हर जुमा उसकी तिलावत की बड़ी फजीलत आप जानते हैं। अल्लाह ने क्या फरमाया, वइंदिरल्लजीना कालू इत्तखदल्लाहु वलदा
उन लोगों को ये कुरान डराना चाहता है, कुरान के जरिए से उनको डराना मकसूद है जो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने औलाद बना लिया है। इत्तखदल्लाहु वलादा मालहुम बिही मिन इल्म, इनको जरा बराबर भी इल्म नहीं है। वला लियाबाईहिम, इनके आबाव अजदाद को भी इल्म नहीं था जो कहते हैं कि अल्लाह की औलाद है, अल्लाह ने औलाद बनाया। दीनी एतबार से इनको कोई इल्म नहीं है। इसीलिए तो ट्रिनिटी का अकीदा पढ़ाते हुए इनके बड़े बड़े दानिश्वर भी परेशान होते हैं। अगर कोई स्टूडेंट सवाल कर दे, उस्ताद मोहतरम बताइए 1+1+1=3 होता है, ये आपके पास 1+1=1 कैसे हो गया? ट्रिनिटी का अकीदा आज तक कोई समझा नहीं सकता है। आज तक ये लोग हैरान हैं, परेशान हैं और कयामत की सुबह तक रहेंगे, सवाल ही पैदा नहीं होता। दुनियावी एतबार से कितने आगे हैं ये लोग, लेकिन अल्लाह ने कहा इनके पास दीनी एतबार से इल्म नहीं है। इल्म नहीं है, याद रखना, जो लोग ये कहते हैं वो जाहिल है। और अल्लाह ने कहा ये सबसे बड़ा झूठ है। मालहुम बिही मिन इल्मिन वला लियाबाईहिम कबुरत कलिमतन तखरुजु मिन अफवाईहिम इन यकूलूना इल्ला कदिबा, ये तो झूठ कहते हैं, ये झूठ है सबसे बड़ा। और कहा कि देखो ये लोग कबूरत कलिमतन तखरुजु मिन अफवाहिहिम, अपनी जबान से बहुत बड़ा कलिमा, इतना संगीन है। कितना संगीन जानते हैं? अल्लाह अकबर, ये कुफर है, कुफर है। अल्लाह ने सूरह आल इमरान में फरमाया लकद कफर अल्लदीना कालू इन अल्लाह सालिसु सलासा, यकीनन उन लोगों ने कुफर किया जिन्होंने कहा कि अल्लाह तीनों में से एक है, ट्रिनिटी का अकीदा रखने वाले, या जिन्होंने ये कहा कि ईसा अलैहि सलाम अल्लाह के बेटे हैं। लकद कफर अल्लदीना कालू इन अल्लाह हुवल मसीह इब्न मरियम, जिन्होंने कहा कि ईसा अलैहि सलाम भी अल्लाह है, अल्लाह ही ईसा अलैहि सलाम है। अब बताओ जो सलमान ये कहते हैं वही जो अर्श पे मुस्तवी थे खुदा बनकर मदीने में उतर आए अहमद बनकर, नाउज़ु बिल्लाह, बताओ कि यह अकीदा कौन सा अकीदा होगा? कुरान की जबानी, अल्लाह की जबानी, अल्लाह ने कहा कि जिन्होंने यह कहा ईसा और अल्लाह में कोई फर्क नहीं है, जो लोग वो कहते हैं मोहम्मद और अल्लाह ताला में कोई फर्क नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बताओ ये सेम अकीदा है कि नहीं है? अल्लाह ने कहा लकद कफर अल्लदीना कालू, जिन्होंने ये कहा उन्होंने कुफर किया, मैं नहीं कहता हूं। हजरात, ये कुफरिया अकीदा भी है, सबसे बड़ा झूठ भी है और संगीन जुर्म है। कितना बड़ा जुर्म जानते हैं? इतना अल्लाह ताला गजबनाक होता है, अल्लाह को इतना गुस्सा आता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में भी फरमाया, मुत्तफक अलैहि रिवायत है, सही बुखारी की हदीस है, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते अल्लाह ताला कहता हदीस कुदसी के यश्तुमुनी इब्न आदम, आदम की औलाद मुझे गाली देती है, यश्तुमुनी इब्न आदम वमा यंबगीला, उसके लिए मुनासिब नहीं है, और आदम की औलाद मुझे बुरा भला कहती है, उसको ये कहना जेब नहीं देता है, उसका ये कहना कौलुहू, उनका ये कहना कि अल्लाह ने औलाद बनाया ये मुझे गाली देना है, अल्लाह को गाली है ये। अल्लाह अकबर, अल्लाह कैसे बर्दाश्त करेगा? मुसलमानों, अगर तुम कहते हो कि हैप्पी क्रिसमस डे कहते हो, अल्लाह को गाली देते हो, कुफरिया काम करते हो, झूठ बोलते हो, और इतना अल्लाह नाराज होता है, उसकी नाराजगी को अल्लाह ने सूरह मरियम में बयान किया। और वो सूरह मरियम जब मुसलमान हिजरत करके गए थे हबशा, हबशा के बादशाह के सामने जाफर तैयार ने, जाफर बिन अबी तालिब ने यही सूरह पढ़ के सुनाया। क्या अकीदा? देखो, इस्लाम ने यह कहा कि देखो अल्लाह को औलाद करार देना, तकादुस समावातु यतफत्तरना में कहा कि अल्लाह इतना गजबनाक होता है, अल्लाह को औलाद करार देने से अल्लाह के गजब को आसमान बर्दाश्त करने से कासिर है, करीब है कि आसमान फट जाए, व तनशक्कुल अर्द, जमीन में शिगाफ आ जाए, व तखिरुल जिबालु हद्दा अंदाउलिर रहमानी वलादा, और पहाड़ अपनी जगह रेजा रेजा हो जाए, चूरा चूरा हो जाए, इतना अल्लाह ताला गजबनाक होता है। अंदाउलिर रहमानी वलादा, क्या औलाद करार देते हो रहमान के लिए? अल्लाह अकबर, इतना संगीन जुर्म है मेरे भाइयों, अल्लाह को औलाद करार देना। तो ये क्रिसमस के ताल्लुक से मैंने आपको समझाया, ये बहुत बड़ा कुफरी अकीदा है।
लिहाजा हमें और आपको चाहिए किसी कीमत में ये ना कहें। इब्नुल कय्यिम रहमहुल्लाह फरमाते हैं, शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह के शागिर्द रशीद, वो कहते हैं कि देखो ये क्रिसमस या इस तरह के गैरों के त्योहारों के मुबारकबादियां उनको पेश करना चोरी से बढ़ के गुनाह है, धोखा से बढ़ के गुनाह है, शराब पीने से बढ़ के गुनाह है, जिनाकारी से बढ़ के गुनाह है। क्यों? कहा के देखो ये तो कबीरा गुनाह है ही, लेकिन ये कुफर नहीं है, लेकिन ये तो कुफर और शिर्क है और उससे बढ़ के है। अगर कोई मुसलमान ये कहता है हैप्पी क्रिसमस, ओशियो क्रिसमस डे कहता है, वो गोया के डाका डालने से बड़ा गुनाह करता है, गोया के चोरी करने से बड़ा गुनाह करता है, जिना करने से बड़ा गुनाह करता है, शराब पीने से बड़ा गुनाह करता है। अल्लाह अकबर। याद रखे मेरे भाइयों, ये सलफ सालीन और सहाबा से ये साबित है। उमर रदियल्लाहु तआला अनु कहा करते थे कि देखो तुम मफ्तुहा इलाके में रहते हो, फतह कर चुके हो, गैरों के साथ रहते हुए उनके त्योहारों में शामिल नहीं होना, उनके त्योहारों में कोई चीज खरीदना नहीं है और उनको मुबारकबादी पेश नहीं करना है। उनके दिन उनके साथ, हमारे दिन हमारे साथ। अगर कोई हमारे त्योहारों में मुबारकबादी देते हैं, हमारा दिन दीन बरहक है, अल्लाह का दीन है और अल्लाह का ही तरीका है, वो आना चाहिए। अगर उनके लेवल पर चले जाते हैं तो मिसाल में आपको पेश करना चाहूंगा, एक ओरिजिनल चीज और एक डुप्लीकेट चीज को आपने इक्वल कर दिया है। हजरत इग्रामी आइए, मेरे खुतबे का दूसरा मौजू है, दूसरा शिक है, दूसरा मौजू है न्यू ईयर। क्रिसमस डे 25 दिसंबर को होता है, आइंदा से तहिया कर लीजिए कि कभी ये काम नहीं करना है। और हम सारी ईसाई दुनिया को ये पैगाम देते हैं, जो सही अकीदा है उस अकीदे की तरफ आए। और मैं आपको ये भी बताता चलूं कि इस्लाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से क्या अकीदा देता है, क्या अकीदा पेश करता है। ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से हमारा क्या अकीदा है, सारी ईसाई दुनिया को हम ये पैगाम देते हैं कि आओ सही अकीदे को अपना लो और आ जाओ इस्लाम के झंडे तले। इस्लाम ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से यह कहता है, ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मोजज़ाती तरीके से बगैर बाप से पैदा किया है, बगैर बाप से पैदा किया है। और जो ईसा अलैहिस्सलाम पर इस तरह का अकीदा रखेगा वो जन्नती है। जन्नती बनना चाहते हो? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन शहीद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह, जो इस बात की गवाही देता है अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है और उसका कोई शरीक नहीं है, वान मुहम्मद अब्दुहु व रसूलु, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे हैं फिर रसूल है, वान ईसा अब्दुहु व रसूलु, और ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बंदे हैं और अल्लाह के रसूल है, वो कलिमतुन अल्काहा, और अल्लाह का कलीमा अल्लाह ने डाला है और उसके जरिए से अल्लाह ने फरिश्ते के जरिए से मरियम अलैहिस्सलाम के गिरेबान में फूंक मारा और उसके जरिए से वो हामिला हुई है, और का रूह मिन हो अल्लाह की तरफ से, ये भी एक रूह है जैसे दीगर रूह है मेरे अंदर आपके अंदर जो रूह है, ऐसे ईसा अलैहिस्सलाम के अंदर भी रूह है, लेकिन अल्लाह ने उनको मोजज़ाती तरीके से पैदा किया। कहा कि जो इंसान ये अकीदा रखता है, वान्नल जन्नत हक्कुन वन्नार हक्कुन, और ये अकीदा रखता है कि जन्नत और जहन्नम हक है, अदखलहुल्लाहुल जन्ना अला मा काना मिनल अमल, अल्लाह उसको जन्नत में दाखिल करेगा चाहे उसका अमल कुछ भी हो जाए, अमल में कुछ भी कोताही कर ले अल्लाह जन्नत में दाखिल करेगा। हम ये सारा पैगाम सारी ईसाई दुनिया को देते हैं और हम ईसा अलैहि सलाम के ताल्लुक से ईमान ये अकीदा रखते हैं, अन्नहु अब्दुहु व रसूलु कलिमतुहु अल्काहा और रूहुम मिन्हु। हजरत प्यारे ईसा अलैहि सलाम के साथ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी की बड़ी निस्बत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अना बशारतु ईसा, मैं ईसा अलैहि सलाम की बशारत हूं, ईसा अलैहि सलाम ने तौरात में मेरी बशारत दी है और मैं वही नबी हूं जिनकी बशारत ईसा ने दी है। ईसा अलैहि सलाम बनु इसराइल के आखिरी नबी है, मैं बनु इस्माइल का पहला और आखिरी नबी हूं, मैं बनु इस्माइल से हूं। ईसा अलैहि सलाम और मेरे दरमियान लैसा बैनी व बैनहु नबियुन, मेरे और उनके दरमियान कोई नबी नहीं है, यानी उनके बाद मैं नबी बनकर आया हूं। ईसा अलैहि सलाम आखिरी जमाने में आखिरी नबी के उम्मती बनकर आएंगे, और अहले इल्म ने एक लतीफ नुक्ता जिक्र किया है कि वो सहाबी बन के आएंगे।
साहबी बन के आएंगे। क्यों? क्योंकि शबे मेराज में नबी से उनकी मुलाकात हुई है, ईमान की हालत में मुलाकात हुई है, और दुनिया में आएंगे वो जिंदा होकर आखिरी साहबी भी होंगे और वो नबी के उम्मती बनकर आएंगे। तो बहरहाल ईसा अलैहिस्सलाम के साथ इस उम्मत का और इस नबी की इस उम्मत के नबी का बड़ा गहरा रब्त है, जब्त है और निस्बत है। ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से हमारा ईमान और अकीदा है, अल्लाह ने उनको जैसे पैदा किया और इसी तरह से अल्लाह ने उनको मोजेजा अता फरमाया, उनको अल्लाह ने शिफा यद शिफा अता किया, मसीहा बनाया है कि युब्रिहुल अकमह वल अबरस, कि वो मादरजाद अंधे हैं, बहरे हैं और जिस्म में कोढ़ की बीमारी है, हाथ फेरते तो शिफायाब हो जाते, मसा करते इसीलिए उनको अल मसीह कहा जाता है, मसा करते तो वो शिफा दे देते थे अल्लाह की मर्जी से, बिइज़्निल्लाह कहा बिइज़्निल्लाह। इसी तरह से ईसा अलैहि सलाम के ताल्लुक से हमारा इस्लाम का यह अकीदा है कि ईसा अलैहि सलाम ने सारी दावत तबलीग का हक अदा कर दिया है और वमा कतलूहू वमा सलबूहू, और लोगों ने उनके दुश्मनों ने उनको ना कत्ल किया ना सूली पे लटकाए। ये कुरान ने कहा हमारा अकीदा है, तुम तो अपने नबी के साथ गोया के जिल्लत आमेज बात करते हो, हम ईसा अलैहि सलाम को ऊंचा मुकाम देते हैं कि उनके दुश्मनों ने उनको ना कत्ल कर सका और ना ही सूली पर लटकाए, बल्कि मौला किन शुब्बिहा लहुम, मामला उन पर मुश्तबा हो गया, मुश्तबा हो गया जो मारने आया था, अल्लाह ने उन्हीं में से एक को उनकी शक्ल सूरत दे दी, या ईसा अलैहि सलाम के आवान अनसार और उनके हवारियों में से किसी को उनकी शबात दे दी और वो वॉलंटरली अल्लाह के लिए कुर्बान होने तैयार हुए। और ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह ने राफ़िउ का इलैया, कुरान में अल्लाह ने कहा कि मैं आपको अपनी तरफ उठा लूंगा, जीते जागते जिंदा अल्लाह ने मूसा ईसा अलैहि सलाम को ऊपर उठा लिया, आज तक वो जिंदा हैं और कयामत के करीब आएंगे, आएंगे सलेब को तोड़ेंगे, क्योंकि ये सलेब जिल्लत की निशानी है। क्रॉस जिसको आपको मैं सही पैगाम दे रहा हूं, ईसाई दुनिया को बुरा नहीं मानना चाहिए, ये तो जिल्लत की अलामत है क्रॉस, कि तुम्हारे दुश्मन कामयाब और तुम्हारे दुश्मन ने तुम्हारे गले पे वो जिल्लत की अलामत डाल दी है जिसको तुम फखर समझकर आज कबूल किए हुए हो। ईसा अलैहि सलाम आएंगे, सबसे पहले उसी सलेब को तोड़ेंगे और वो पलीत जानवर जिसको तुमने खिंजीर को हलाल समझा वो हराम करार देंगे, सारी ईसाई दुनिया उस वक्त मुसलमान हो जाएगी और जिजिया खत्म हो जाएगा। ईसा अलैहि सलाम महदी के साथ मिलकर बेहतरीन अदल इंसाफ कायम करेंगे, ये हमारा अकीदा और ईमान है, ये हमारा अकीदा और ईमान है और यही सही अकीदा है जो हम ईसा अलैहि सलाम के ताल्लुक से रखते हैं। ईसा अलैहि सलाम के ताल्लुक से हमारा ईमान और अकीदा ये है, उलुल आजम जो पांच सारे अंबिया और मुरसलीन में पांच का मुकाम सबसे ऊंचा है, उलुल आजम अंबिया में से वो भी है, उलुल आजम में से वो भी है, यानी नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पांच उलुल अजम अंबिया हैं। कयामत के मैदान में इन्हीं पांच उलुल अजम अंबिया के पास तरतीब के साथ लोग जाएंगे, तो हम भी ईसा अलैहिस्सलाम के पास उस वक्त जाएंगे और ईसा अलैहिस्सलाम बल्कि सारे अंबिया आखिरकार कहेंगे आखिरी नबी के पास जाओ, वही पैगाम हम आपको देते हैं, आओ आखिरी नबी के पास आओ, आखिरी नबी के पास आओ, हम ये पैगाम आपको देते हैं, कोई गलत बात नहीं है, सही पैगाम हम आपको दे रहे हैं। ग्रामी ईसा अलैहि सलाम के ताल्लुक से हमारा ईमान व अकीदा और इस्लामी अकीदा है, ताकि आपको गलत फहमी ना जाए कि हम ईसा अलैहि सलाम को नहीं मानते बल्कि हम बहुत अच्छे अंदाज में मानते हैं। हजरत न्यू ईयर जिसको भी लोग हैप्पी न्यू ईयर के नाम से मनाते हैं, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में यह मजमून बारहा कहा है, इन्ना फी खल्क समावाती वल अर्द वख्तिलाफ अल-लैल वन-नहार लआयातिल लूलिल अलबाब, यकीनन दिनों रात के गुजरने में एक के बाद दूसरे दिन आना, एक दिन के बाद दूसरे दिन, एक महीने के बाद दूसरा महीना, साल के बाद दूसरे साल आना, इसमें अकलमंदों के लिए निशानियां हैं, इबरतों इबरतों का सामान है, अकलमंदों को चाहिए कि इबरत हासिल करें। और इबरत कैसे कैसे इबरत हासिल करें, देखिए ये वक्त बड़ी तेजी के साथ गुजर रहा है, अभी 2020 शुरू हुआ कि खत्म हो गया, खत्म हो गया वो भी बड़ी मुसीबतों परेशानी वबाओं तकलीफ बीमारियां क्या क्या कितनी परेशानियां हमने झेली हैं,
अल्लाह खैर का मामला करें, अगर ये किसी की तरफ से जुल्म है, हुकूमतों की तरफ से या सरवतों की तरफ से या आले सरवतों की तरफ से या कोई पॉलिटिक्स है, अल्लाह उनको उनका बदला दें और सारी दुनिया वालों को नजात दें। याद रखिए मेरे भाइयों, बड़ी तेजी के साथ वक्त गुजर गया और एक साल में हमने कहा कि इबरत है, कितने हुकूमतों को बनते देखा, बिगड़ते देखा, कितने लोगों को मरते देखा, कितने को पैदा होते देखा, हमारे कितने रिश्तेदार व अकारिब कल तक थे आज नहीं है, गुज़िश्ता साल थे आज वो हमारे साथ नहीं है, आज देखो कितने लोग आबाद हुए, कितने लोग बर्बाद हुए, कितने लोग खुश हुए, कितने लोग गम में मुब्तला हुए, कितने लोग बड़े ऊंचे ऊंचे मोहदे पर पहुंचे और कितने लोग निचले सतह पर आ गए, कितने कितने हमने देखे हैं। तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, ये गर्दिश अय्याम है, अल्लाह ताला हेर फेर करता है, कभी हालत मुआफिक तो कभी हालत मुखालिफ, कभी हालत फेवर में, कभी हालत अगेंस्ट में, ये हालतें कभी खुशी और कभी तकलीफ का मामला होता है और कभी अच्छी हालत कभी बुरी हालत, ये जिंदगी से लगा हुआ है। याद रखना मेरे भाइयों, इन्हीं में हमारे लिए इबरत का सामान है। मोमिन कैसे इबरत हासिल करता है, देखो कि दिनों रात के जाने में हमें यह पैगाम दे गया है, यह पैगाम दे के गया है कि हमारी जिंदगी बड़ी तेजी के साथ घट रही है, घट रही है। गाफिल तुझे घड़ियाल देता है यह मुनादी, गाफिल तुझे घड़ियाल देता है यह मुनादी कि कुदरत ने तेरी जिंदगी की एक आन घटा दी। घड़ी टिक टिक करके या ये जो ब्लिंक कर रहा कर रही है, एक एक ब्लिंक, एक एक टिक टिक आपको ये निदा देती है, आपको ये अलार्म करती है, आपको चौकन्ना करती है कि जिंदगी की एक आन घट गई है, घट गई है, घट गई है। इब्ने मसूद फरमाते हैं, क्या हमारी जिंदगी के एक सूरज अगर गुरूब होता, हम लोग शाम में अफसोस करते थे, आज हमने जिंदगी में कोई नेकी नहीं कमाई है, अफसोस कफे अफसोस मलते थे। और हजरत अली कहा करते थे, इरतहलत दुनिया मुकबिला मुदबिरा और तहलत आखरा मुकबिला, ये दुनिया देखो पीठ दिखाकर भाग रही है तुमसे और आखरत तुम्हारे इस्तकबाल के लिए तैयार है। वली कुल मिनहुमा बनून, और हर एक के चाहने वाले हैं, हर एक के परस्तार है, दुनियादार भी है, आखिरत के चाहने वाले भी हैं। लिहाजा तुम लोग कूनु अबना अबना अल आखिरा, और तुम क्या करो, आखिरत के चाहने वाले बन जाओ। अल यौमा अमलुन वला हिसाब, आज अमल है हिसाब नहीं है, आज अमल है हिसाब नहीं है, या हिसाब किताब नहीं मिलता है। याद रखो अल्लाह बेहतर जानता है या किसको क्या मिलना है, यहां अगर किसी को मिल जाती है तो सबसे बड़े जालिम आज दंदनाते फिर रहे हैं। आज कितने जालिम हैं, हजारों के खून करने वाले आज आराम से ठाट बार से हैं, आज जालिमों का राज हो रहा है। आखिरी जमाने में ये होगा और अल्लाह ताला दुनिया में अगर किसको किसी मोमिन को सजा दे रहा है तो याद रखो ये अल्लाह उसके साथ रहम का मामला कर रहा है, आखिरत में बच जाएंगे। और जालिम अल्लाह दुनिया में जालिमों को मोहलत देता है, मौका देता है और अच्छा रखता है, और अल्लाह ताला आखिरकार पकड़ता है। अल यौमा अमलुन वला हिसाब, आज सिर्फ अमल है हिसाब नहीं है, वो गदन हिसाबुन वला अमल, और कल हिसाब किताब होगा, अमल नहीं। वहां मालूम होगा कि कौन कितने पानी में है, वहां मालूम होगा कौन हक पर और बातिल पर है, वहां मालूम होगा कौन जालिम और मजलूम है, वहां मालूम होगा कि कौन अल्लाह के चाहते और कौन नहीं है। याद रखना मेरे भाइयों, इसीलिए कहा करते थे सलफ सालिहीन, ताज्जुब होता है उन लोगों पर जो लोग माल की कमी पर अफसोस करते हैं, तिजारत कारोबार में घटा घाटा हो गया अफसोस करते हैं, ओहदा मनसब छूट गया नींदे हराम हो जाती है, पागलों की तरह बिहेव और सलूक करते हैं, क्योंकि हां वाकई माने में ओहदे का नशा ये शराब के नशे से बढ़कर है। लेकिन अफसोस है इन लोगों पर कि उनके जिंदगी का बड़ा हिस्सा गुजर गया है, आखिरत की कोई तैयारी नहीं है, आखिरत के लिए कोई सामान नहीं है, अपने जिंदगियों को गलियों में कोचों में सड़कों में गीबतों में और पता नहीं क्या क्या चीजों में बर्बाद कर रहे हैं, और जिंदगी कब्र पे टांग लटकाए बैठे हुए हैं, कब किसकी मौत आएगी बोल नहीं सकते हैं, इनको अफसोस है। सलफ कहते थे कि लोग इन चीजों के नुकसान पे तो अफसोस करते हैं लेकिन जिंदगी घट गई है, घट गई है। फुजैल बिन आयाज के पास, आयाज बिन फुजैल के पास एक आदमी आया, बूढ़ा आदमी, कहा कि क्या है तुम्हारी उम्र, कहा कि 60 साल, कहा कि 60 साल से तुम
आखिरत की मंजिल जो असल मंजिल है, जहां जाके कभी वापस नहीं आना है, ये दुनिया और दुनिया तो बेसबाती है, इसकी कोई नहीं, आज किसके बहुत बड़े तो कल नहीं है, आज कोई करोड़पति तो कल करोड़पति हो जाता है। कहा कि 60 साल से तुम सफर कर रहे हो और अब तब में मंजिल आ जाए, अब तब में मंजिल आ जाए। वो बेचारा बूढ़ा रोने लगा, रोने लगा, अच्छा 60 साल से सफर कर रहा हूं। हां, कहा के देखो, जिस दिन तुम इस दुनिया में आए कपड़े में लपेट के, कोई औरत या कोई दाइया या कोई नर्स लाके हवाले करते हैं, ये ले लीजिए आपका लड़का या लड़की, है कि नहीं। इस दुनिया में आते हैं बेलिबास, कपड़े में लपेट के हवाले किया जाता है मां बाप के। याद रखो, इसी तरह से हम इस दुनिया से जाएंगे, दुनिया के लिबास उतार लिए जाएंगे, और सबसे पहले इस दुनिया में जो चीज खत्म होती है, इंसान का नाम, उसके शान और शौकत, नेम और फेम के लिए पता नहीं क्या क्या करते हैं, वही सबसे पहले खत्म होती है। मरने के बाद कहते हैं, लाश कहां है, बॉडी कहां आएगी, कहां मैयत है, यह नाम नहीं लेता। अब्दुल्ला कहां है, अब्दुल्ला कहां गया, अब्दुल्ला की तदफीन कब होगी, नहीं कहते हैं। सबसे पहले नाम खत्म होता, और आम हम नाम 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 के लिए सब कुछ करते हैं। याद रखो मेरे भाई, जो कहा के देखो, अफसोस है, और इसी कपड़े में लपेट के हवाले किया गया, यही कपड़े में लपेट के हमें और आपको कब्र के हवाले कर दिया जाएगा, जिससे मिट्टी से पैदा हुए थे उसी मिट्टी पे जाना है, यही हमारी हकीकत है। हमें यह नया साल यह पैगाम देता है, दुनिया की बेसबाती ये मताउल गुरूर है, ये धोखे का सामान है, और याद रखिए लहु व लाइब है, तफाखुरुम बैनहुम, कहा कि आपस में एक दूसरे के साथ फखर करने का जरिया है ये दुनिया। असल जिंदगी तो वो है, वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनियावी जिंदगी तो धोखे का सामान है, और आखिरत में जिसको मिल गया, मिल गई कामयाबी, वही असल कामयाबी है। न्यू ईयर विश करना ये इस्लाम के नुक्ते नजर से सही नहीं है। हैप्पी न्यू ईयर किस माने कर सकते हैं, हमारी जिंदगी का एक साल चला गया, आखिरत से हम करीब हो गए, अगर हमने अच्छा काम किया। इस्लाम ये कहता है, अल्लाह का शुक्रिया अदा करो, अल्लाह का शुक्रिया अदा करो। शुक्र गुजारी क्या है, अल्लाह की रब की दी हुई नेमतों को रब की मर्जी के मुताबिक इस्तेमाल करना शुक्र है, और उसकी नाफरमानी में इस्तेमाल करना कुफर है। जो भी अल्लाह ने दिया है, अल्लाह ने वक्त दिया, एक साल दिया था, रब की मर्जी के मुताबिक इस्तेमाल किए, अल्लाह का शुक्रिया अदा करो। शुक्रिया कैसे, अल्लाह के लिए इबादतें करो, शुक्र अदा करो, और अल्लाह के लिए सदका खैरात करो, जो भी अल्लाह ने दिया अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। लेकिन दुनिया वाले तमाशा करते हैं कि जो ही 31 दिसंबर रात 12 बजती हैं, दुनिया तमाशा देखती है, और आसमानी मखलूक भी दुनिया के अशफल मखलूकात पर मातम करती है कि ये देखो, कुफरिया, शिरकिया, बेहयाई, उरियानी, जिनाकारी, शराब नोशी, फजूल खर्ची, हर तरह के नाफरमानियां करती है ये मखलूक, जिसको अल्लाह ने एक साल दिया है, दौलत दिया, ओहदा दिया, हुस्न जमाल दिया, जवानी दी, वक्त दिया, सब कुछ दिया, और देने के बाद, उसके एक साल गुजरने के बाद अल्लाह की नाफरमानी में इस्तेमाल कर रहे हो, कि आन के आन में क्या क्या काम हो जाता है। आप और हम सब के सब आदमी इससे वाकिफ है, ये न्यू ईयर मनाने का तरीका नहीं है, नहीं है। इस्लाम ये कहता है, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी किया करो, और मुहासबा करके अल्लाह के लिए शुक्रगुजारी किया करो, आखिरत की तैयारी में लग जाओ, और जो कुछ किए उसमें गुनाह अगर है तो अब इस्तगफार करो, और आखिरत की तैयारी में लग जाया करो, इस्लाम ये कहता है। तो हैप्पी न्यू ईयर कहना ये भी सिरे से दुरुस्त नहीं है, ना इस्लामी साल विश कर सकते हैं, और दूसरे के बारे में तो सवाल ही पैदा नहीं होता है। इसलिए हमें और आपको चाहिए इन बातों से गुरेज और परहेज करते हुए हमें सहाबा और नबी के तौर तरीके पर चलना चाहिए। सहाबा भी गैरों के साथ रहे हैं, कभी उन्होंने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया अकीदे के साथ, ईमान के साथ। और आज जो हमारे पास मुल्क में हालात हैं, इससे भी खतरनाक हालात सहाबा की जिंदगी में आए हैं। कभी किसी हालात से हारना नहीं, याद रखिए अल्लाह है जो सबसे बड़ा है, और उसी को हमने रब तस्लीम किया है। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको कहने से सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। इलाल आलमीन सारे
मुसलमानों की जान माल इज्जत व आबरू दीनों ईमान की हिफाजत फरमा, अहलो अयाल की हिफाजत फरमा, जब तक दुनिया में रखना ईमान व अमान के साथ रखना, सबके दिलों की जायज मुराद और तमन्नाओं को पूरा फरमाना। अल्लाहुम अग़फिर लना व लिलमुमिनीन व लिलमुमिनात व लिलमुस्लिमीन व लिलमुस्लिमात व अल्लिब बैन क़ुलूबिहिम व अस्लिह ज़ात बैनहिम व अंसुरहुम अला अदुविका व अदुविहिम। रब्बना ला तजअलना फितनतन लिलक़ौमिज़ ज़ालिमीन व नजना बिरहमतिका मिनल क़ौमिल काफिरीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नज़अलुका फी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन जहदिल बला व दरकिश शक़ा व सूइल क़ज़ा व शमातातिल आदा। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन ज़वाली निअमतिक व तहव्वुलि आफियतिक व फुजाति निक़मतिक व जमीअ सख़तिक। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिनल हौरि बादल क़ौर। اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر والذلة والقلة ونعوذ بك أن نظلم أن نظلم. اللهم إنا نعوذ بك من الحزن والكسل والبخل والجبن ونعوذ بك أن نرد إلى أرذل العمر. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماء وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من آدانا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ثبت علينا ثبت أقدامنا اللهم ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لنكونن من الخاسرين. برحمتك يا رحم الراحمين. اللہ تعالیٰ جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اپنی شان سے نواز دینا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين.